जॉर्जिया से मोज़म्बिक तक जाने वाला एक शिप रास्ते में खराब हुआ तो इसको लेबनान में रोकना पड़ा, मगर इस शिप में था 2750 टन अमोनियम नाइट्रेट, जिसको लेबनान अथॉरिटीज ने वहीं रोक दिया और कई माह ये जहाज वहीं रहा, जिस दौरान जहाज की शिपिंग कंपनी ही डिफॉल्ट हो गई और जहाज वहीं रह गया। मगर जहाज के डूबने की वजह से इस अमोनियम नाइट्रेट को एक वेयर हाउस में शिफ्ट किया गया, मगर 6 साल बाद अचानक वहां आग लगी और सारा अमोनियम नाइट्रेट एक बार में ब्लास्ट कर गया, जिससे लेबनान में 3.3 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया और इसके झटके 250 किलोमीटर दूर तक महसूस किए गए और यह आज तक का सबसे पावरफुल नॉन न्यूक्लियर ब्लास्ट माना जाता है।